देखो कि मेरे पास काफ़ी कुमट है कि चाचा जी घर वाले बहुत तंग है। बेटा क्यों तंग है कि रात को जो है ना सोते वक्त मैनू खरनाटे और ऐसे खरनाटे कि जैसे अफसोला जहाज घर में पहुंच जाता है। तो घर वाले सब वारी वारी से बिस्तरे चौक कर, कोई छत पे सोता है, कोई दूसरे कमरे में सोता है, कोई हाल में सोता है, कोई किधर सोता है। तो मेरी घर में जगह नहीं है, इज्जत नहीं है, सिर्फ किस लिए कि मैं खरनाटे भी मारता हूँ और मैं दांत भी चिचरती हूँ। तो देखो दांत चिचरन के साथ बहुत नुकसान हो जाता है, जबान कट्टी जाती है, गल कट्टी जाती है, जो खरनाटे होते हैं। और वो वाकया भी अवार्ड गवार्ड को भी पता चल जाता है, कोई गली में गुजरेता भी पता चल जाता है कि कोई सोया हुआ है और पहुंचे हुए अफसोला जहाज बना हुआ है। नहीं, आज इसका हल, ऐसा हल मुश्किल है, लेकिन इसका हल जो मेरा भाई या मेरी बहन जिन्होंने मेरे पास कुमट भेजी है कि ये खरनाटे का हल चाचा मुश्किल होएगा, लेकिन खरनाटे का हल और जो दांत के दांत मारता है उसका हल है चाचे के पास है। ये आपकी अमानत है, मैं आपको दिखाना चाहता हूँ और बताना चाहता हूँ। ये वीडियो जो मेरी बहन जो मेरा भाई चाचे को सब पता है, जो खरनाटे और दांत दांत मारता है वो मुकम्मल वीडियो देखे और अल्लाह के फजल और करम से आप घर में बनाएंगे और खरनाटों को भूल जाएंगे। चाचे फौजी की तरफ से तमाम देखने वाले और सुनने वाले और तमाम बहने भाइयों को सलाम। तो देखो जो भाई यो मेरी बहन या मेरा बरजोग उसको खराटे हैं या दांत पे दांत मारता है, तो इसका हल है चाचे के पास है। चाचा आपको शेयर करना चाहता है, ये है 20 ग्राम मुलट्ठी। तो ये देख सकते हैं, ये आप बहनों भाइयों के लिए खर्चा करता है चाचा। ये मुलट्ठी है, ये सफ़ेद जीरा है, ये 10 ग्राम है। ये आप देख सकते हैं, ये भी खाली हो गया, सफ़ेद जीरा भी आ गया। और ये 7 पुदीना है, 7 पुदीना, ये 7 पुदीना भी आ गया। और ये छोटी इलायची और सब्ज़ इलायची, ये 10 ग्राम, ये 10 ग्राम भी आ गई। ये तमाम चीज़ें, ये खरनाटियों का हल ऐसे कि आपको कोई नहीं बताएगा, आपका चाचा गरीब चाचा ही बताएगा। इसको बारीक करना है। ये देखो ये काम बिल्कुल रेडी हो गया है। आप इसका आप देखते रहेंगे और आपको पता चल जाएगा कि चाचा कैसे कर रहे हैं और क्या कर रहे हैं। आप बहन भाइयों के लिए कर रहे हो और खन्नाटों से निजात। देखो ये पाउडर बन गया है। इसका जो मेरा भाई या बहन कहता है कि खरनाटे बहुत ज़्यादा और घर वाले भी तंग हैं, तो ये देख सकते हैं, ये तीसरा हिस्सा, ये चम्मच का तीसरा हिस्सा। और किसे ये देख सकते हैं, ये छोटा शहद है या बड़ा शहद है। बहुत ही छोटा शहद मुश्किल मिलता है, अगर बड़ा हो जाए कोई मसला नहीं, छोटा हो जाए कोई मसला नहीं। तो देखो ये आधा चम्मच, ये आधा चम्मच है। ये देख सकते हैं, ये छोटा शहद आपके लिए ले आया हूँ। शायद आपको छोटा शहद ना मिले और मैं छोटा शहद ले आया हूँ। इसको
हल कर लें। ये तैयार हो गया है। और कुछ टोटके बहुत ही नायाब। देखो, जब आप रात को सोते हैं तो नाक को मुकम्मल साफ करना है, और साफ करने से बाद सरसों का तेल, और कोई तेल नहीं, सरसों का तेल अंगल में लगाकर नाक में लगाए तेल। नंबर 2, जब आप रात को सोते हैं तो करवट बदली करें, और जब आप रात को खाना खाते हैं तो चहलकदमी ज़रूरी करें। तो इंशाअल्लाह ताला अब ये दवाई लेने का तरीका है। जो मेरे भाई बहुत ही घर वाले परेशान हैं कि खरनाटे ऐसे कि जैसे F-16 जहाज़ आ जाता है, तो ये लेने का तरीका है। ये देख सकते हैं, चाचू मेहनत करता है, आपके लिए सब कुछ लेकर आता है, आपको बताता है आपके फ़ायदे की चीज़ें, और लेकर भी खाता है और लगा कर भी दिखाता है। पकड़ियों वाले आते हैं, न कोई चीज़ उनके पास होती है, न वो खाते हैं न लगाते हैं, आप उनको लाइक कर लेते हैं। कोई गंदी तस्वीर लगी होती है तो मेरे भाई बहन उनको लाइक कर लेते हैं। ये खरनाटे सबसे बड़ा मसला है कि आपको घर वाले आपसे तंग है कि आप इतने बड़े खरनाटे मारते हैं, आप रिश्तेदारों में नहीं जा सकते कि उनकी शामत आ जाएगी, घर वाले नहीं जाने देते। तो ये लेने का तरीका है, ये देखो, ये नहीं भूलना, ये नीम गर्म पानी है, इसके साथ लेना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखो, मैंने आपको चीज़ें बता दी, सब कुछ बता दिया, और मैं लेकर भी आपको प्रैक्टिकल मुकम्मल, जैसे फौजी प्रैक्टिकल कराते हैं, ऐसे ही आपको बताता है चाचा। इससे खुशी में चाचे को लाइक करें और सब्सक्राइब करें। आपका अल्लाह हाफ़िज़।